अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, मज़े हो रहे हैं? ठीक। तो चलें, आज जो है हम एक ज़बर के साथ, एक लाइन होती है ऊपर छोटी सी जिसको ज़बर कहते हैं और इसकी भी आवाज़ होती है। अगर ये जिस लफ्ज़ के ऊपर लगा हो तो आ इसकी आवाज़ होती है ज़बर की, आ। तो हम इसको हरफ के ऊपर लगाकर इसकी साउंड निकालेंगे और पढ़ेंगे। अब जो जितने भी हरूफ हैं इन सब की हम साउंड लगाकर और साउंड के साथ पढ़ेंगे और फिर लफ्ज़ बनाएंगे। ठीक है? तो ये अलिफ है और इसकी हम साउंड निकालेंगे, फिर बे की साउंड निकालेंगे। जो आगे वाले लफ्ज़ हैं उनकी सिर्फ साउंड निकाल के तो हम कोशिश करेंगे कि अच्छा सा पढ़ लें। ठीक है? चलें। अब, अब, रब, स अब, सब, क अल, कल, स अच, सच, ड अर, डर, क अर, कर, ख अत, खत। ठीक है? अब, रब, सब, कल, सच, डर, कर, खत। ठीक। अच्छा जी, अब मेरा जो ग्रैंड सन है वो मुझे कह रहा है कि नहीं, आप इनके भी जो है साउंड भी निकालें और साथ में लफ्ज़ भी बोलें। तो चले मैं ये देखती हूँ। ये जो है दाल, द आ सीन स 10, मगर ये बहुत लंबा हो जाता है, तो अगर आप सिर्फ साउंड लगाते हैं तो जल्दी पढ़ा जाता है। ठीक है? तो साउंड निकाल के देखते हैं। द अस 10, ये है, ह की साउंड निकालेंगे और फिर ज़बर की साउंड लगा लेंगे। ह अम, हम, काफ क है, क आह, कह। ठीक है? 10 हम कह। अब नीचे वाली लाइन पे हम आते हैं, तो इसको भी हम ज़बर लगा के पढ़ेंगे। तो ड अर, डर, म अत, मत। ये मीम की छोटी शक्ल है। जहाँ पे मुझे लगेगा कि आपको थोड़ा शक्लों में डिफ़िकल्ट हो रहा है, मुश्किल लग रहा है, तो मैं उसकी आपको छोटी शक्ल बता दूंगी। ठीक? चले। ड अर, डर, म अत, मत, डर मत। स सीन की छोटी शक्ल है। स अच, सच, ब आत, बात, क आ है, कह, सच बात कह। र अब, रब, र अब, रब, क अर, कर, रब, रब, कर। ठीक? डर मत, सच बात कह, रब, रब, कर। ठीक हो गया? अब नीचे वाली लाइन पे जाते हैं और नीचे वाली लाइन पे जो है वो लिखा हुआ है आज, आज, क आका, का, क आम, काम, क आ ल, कल। ये में ज़बर लगा हुआ है, इससे इसका मैंने आ बोला। ठीक है? तो क अल, कल, प, ये पे की छोटी शक्ल है, प अर, पर, म अत, मत, ड आल, डाल। ठीक है? तो पूरा जो जुमला है वो है आज का काम कल पत पर मत डाल। आज का काम कल पर मत डाल, कि जो आपने काम करना आज कर ले। ठीक है? कल पे ना डालें। तो ये अच्छी हैबिट भी होती है, जो जिस दिन का काम हो उसी दिन कर लो तो का फारिग भी हो जाता है बंदा। ठीक है? तो चलो जी, अब आज का हमारा भी काम ख़त्म हो गया। ठीक है? तो इतना आज के लिए काफ़ी है, और अब फिर हम मिलेंगे मज़े मज़े से और हम पढ़ेंगे। ठीक? चलो, ओके, सी यू, अल्लाह हाफिज़, एंजॉय योरसेल्फ।